हाँ, फोटो खिंचाना पड़ेगा। हम्म, बंदर रोटी भी खाता है। हम्म, चाहिए। हाँ, रुक जा, इसको नहीं मिला। ये लो, आजा। कैसे आओगे? चलो रे, तुम लोग चलो, हटो। ये लो, गुड। चढ़ गया आप। सबका मुंह चल रहा है, सब रोटी खा रहे हैं। क्या? चलो दही खाओ, आ जाओ। इसको खाओ, कौन खाएगा? है, जल्दी खाओ। ऊपर में कौन है? क्या हो रहा है?